हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों को एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आगाह करते चलें कि इंडिया में एक हेलीकॉप्टर गिर गया जिसमें उनके फ़ौज के नौजवान थे। लेकिन अभी तक ये नहीं मालूम हुआ कि वो मर गए हैं या बच गए। जो भी हम तक वीडियो पहुंचेगी हम आप लोगों तक अपलोड करते रहेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से मेरी छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मज़ीद मैं जो वीडियो अपलोड करूं वो आप लोगों तक नोटिफिकेशन के साथ सबसे पहले मिलती रहें। तो जी हाँ नाजरीन, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।